आफ्टर क्वेश्चन सही आंसर देके आएंगे, उनमें फिर मुकाबला होगा स्पीच स्पीच कंपटीशन का, रिगार्डिंग जो अभी आपको बताया कैरियर काउंसलिंग एंड गाइडेंस, जो अपने फ्यूचर के बारे में कौन कितनी अच्छी नजर रखता है अपने फ्यूचर के बारे में, वो उन्होंने एक फॉर्मेट पे तैयारी करना होगा, उसके उसको फिर जजेस जो है रिमार्क्स देंगे, रैंकिंग करेंगे, उसके बाद फर्स्ट सेकंड थर्ड अनाउंस होगा। तो हम लेट्स स्टार्ट के हम क्वेश्चन शुरू करते हैं और डिसिप्लिन के साथ जवाब दीजिएगा, रेज हैंड कीजिएगा, हमारे अभी साहब आपके पास माइक लेके आएंगे और आपको उसका जवाब देना होगा। क्वेश्चन है और बड़ा हमारे पाकिस्तान के हवाले से है, Who is the founder of Urdu? Who was first invented aeroplane? Who was first invented aeroplane? My name is Iman Roshan. I study in class 10 and I want to be a neurosurgeon. I want to be a neurosurgeon so that I can help my people, and I need very hard work for this because it need a lot of struggle for becoming a neurosurgeon. And for becoming a neurosurgeon, I am really inspired by Dr. Fauzia Siddiqui. And I need my family support and very hard work and struggle to achieve my aim. Assalamu alaikum. My name is Sarwar. I am studying in class 8. I want to be a doctor because this is my dream. And my mother, my father, my senior citizen, and my school was helped me to get this stage. इसलिए क्योंकि ये ज़्यादा जो मशहूर डॉक्टर हैं ना, अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम इब्राहिम फैसल है, मैं क्लास 8 का तालिबे इल्म हूँ। मेरा जो लाइफ का एम है वो इंजीनियर बनने का है और इसके लिए मुझे सबसे पहले अपना माइंड बनाना होगा और मुझे अपने पेरेंट्स की सपोर्ट चाहिए होगी और मुझे एक बेहतरीन टीचर चाहिए होगा अपने एम को पूरा करने के लिए, और ये मैं अपने मुल्क के लिए करना चाहता हूँ ताकि हमारा मुल्क तरक्की करे और हर जंग में कामयाबी हासिल करें। और सेकेंड ईयर प्री मेडिकल की स्टूडेंट हूँ। मेरा एम जो है वो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट बनने का, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट यानी कि एक आई सर्जन। इसके लिए मुझे प्रोफेशनल आई सर्जन जो होते हैं या टीचर्स जो होते हैं जो अपनी फील्ड में बहुत बेस्ट होते हैं उनकी हेल्प चाहिए होगी। फिर दूसरी मेन चीज़ फाइनेंशियल सपोर्ट होती है। फिर बेस्ट कॉलेजेस होते हैं, बेस्ट ऐसी जो है प्लेसेस जहाँ पर आप अच्छी तरह पढ़ सकें, और वो लाइब्रेरीज, अच्छी लाइब्रेरीज जहाँ पर इस सब्जेक्ट से रिलेटेड बहुत अच्छी बुक्स प्रोवाइड की जा रही हों उनकी ज़रूरत पड़ेगी। और मेरा ख्याल है कि इस अपने गोल तक पहुँचने के लिए मुझे 7 ईयर्स लग जाएंगे, और मैं ये इसलिए करना चाहती हूँ क्योंकि मैं अपने कंट्री की जो है हेल्प करना चाहती हूँ, और मुझे लगता है कि मैं एक आई सर्जन बन के बहुत अच्छी तरह से पाकिस्तान की हेल्प कर सकूँगी और उसे सर्व कर सकूँगी। First of all, Assalamu alaikum to everyone. My name is Muhammad Sameer Fujara and I am a student of intermediate from Government College Farman, Nazimabad. Now, nowadays it's been a question that what is the aim of your life? That question ranges from everyone, from a class 1 student to the intermediate level. So, similarly, I have an aim in life. I want to be a space researcher. And then the reason I want to be, so, the reason is that from a very young age, my nature was very curious and I wanted to find something. So I got to see a movie, Zathura Space Adventure, if you guys have seen that movie. So I saw that movie and after seeing that movie, I became more curious to find something about the space. So I took the decision that I want to be a space researcher. And now for that, I have to study BSc Physics or Applied Physics. Mostly to be a researcher doesn't require any time, but the course ranges from 1 to 4 years and to 6 years. And I also got inspired by some great scientists like Newton and Einstein because of his theories of relativity.
and Stephen Hawking's because of his theory of Hawking radiation and singularity theorems and so on. So these are some things that inspired me, and the foremost thing that inspired me is my nature. I'm curious, I'm keen to know something, and that's all I have to say about this. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Uzair, and what am I going to do? I haven't thought about it yet, but what do I want to do? I want to do something about Islam. I want to do something about our country. कुछ ऐसा जिससे थोड़ा सा अच्छा ही ला सके मुल्क के अंदर, और इंसानियत के नाम पे जो होती है भाईचारे की, वो थोड़ा और अच्छा कर सके। और क्या कहना चाहेंगे, बस इतने कहना चाहूँगा मैं आप लोगों से। बिस्मिल्लाह रहमानुर्रहीम, मेरा नाम यूसुफ है, मैं मैट्रिक का स्टूडेंट हूँ। पहला तो मेरा गोल ये है कि मैं पाकिस्तान के एजुकेशन के लिए कुछ करना चाहता हूँ, वेदर बी इट एजुकेशन मिनिस्टर या कोई बोर्ड का चेयरमैन। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान में बेसिकली स्टूडेंट्स होते हैं, लोग कहते हैं कि ओ लेवल्स का या मैट्रिक बोर्ड का, तो एक डिस्क्रिमिनेशन होती है जिससे कहते हैं कि चीता बच्चा है या वीक बच्चा है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि सब एक लेवल पर लड़ें और एक लेवल पर अपनी स्किल्स दिखाएं। दूसरा, अमेरिका और इंग्लैंड जैसे कि मार्क जुकरबर्ग फेसबुक बनाते हैं, जेफ बेजोस बनाते हैं, इसलिए क्योंकि हम अपने एजुकेशन में एक रेड रेस में लगे हुए हैं। हम बस चाहते हैं मैट्रिक करें, इंटर करें, अगर अच्छी परसेंटेज आ जाए बाहर चले जाए, तो क्यों ना हम छोटे लेवल पे बच्चों को सिखाएं चीज़ें कि देख ये प्रोग्रामिंग होती है, या क्यों ना उनको इंट्रोड्यूस कराएं कि लैब में ऐसे प्रैक्टिकल्स किए जाते हैं। क्योंकि जब मैट्रिक के लेवल या नाइन के लेवल पर मैं प्रैक्टिकल्स करता हूँ, तो मैंने देखा कि बच्चे केमिकल्स को हाथ लगाने से डरते हैं। तो एक गोल ये है मेरा कि मैं एजुकेशन की फील्ड में पाकिस्तान को बहुत अच्छा बनाना चाहता हूँ। दूसरा, मेरी लाइफ में एक इंसिडेंट हुआ था कि एम्बुलेंस टाइम पे नहीं पहुँचने की वजह से एक पेशेंट की डेथ हो गई थी, और मैं भी अभी प्रोग्रामिंग सीख रहा हूँ और मैं आगे बढ़ाना भी चाहता हूँ। इसलिए तो मैं चाहता हूँ कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाए कि यूज़र और एम्बुलेंस डायरेक्ट कनेक्ट हो जाए, जिसकी वजह से रास्ते की चिक-चिक ना हो कि सर मुझे यहाँ पर आना है, यहाँ पर आना है। मैं बहुत कुछ करना चाहता हूँ पाकिस्तान के लिए, सिर्फ पाकिस्तान को डेवलप स्टेट नहीं बनाना चाहता बल्कि एक इस्लामिक स्टेट ही बनाना चाहता हूँ, क्योंकि हम मुस्लिम्स फर्स्ट प्रायोरिटी पे हम मुस्लिम हैं। थैंक यू वेरी मच। अस्सलामु अलैकुम, माय नेम इज़ मापारा, मैं 9 क्लास से बैठी हूँ, और मेरा मेरा ख्वाब एक टीचर बनने का है, जिसके लिए मुझे सिर्फ जरूरत अपने पेरेंट्स की है और अपने फ्रेंड्स और अपने टीचर्स की। थैंक यू। Assalamu alaikum, my name is Rosa and teacher sir. My name is Abdullah and I am a student of DJ Mouse and I study in class 8. And my aim is to become a chartered accountant. For this I need to work hard, and I need my parents' support and our teachers' support. And I want to become a chartered accountant because I want to improve the currency of Pakistan. Pakistan is going back in currency, so I am improving the currency of Pakistan, and my grandfather is also a chartered accountant, so he tell me about CA and CA, that's why I want to do this. Thank you. Assalamu alaikum, my name is Hira, and my name is Sarjan Banne Kai. मैं पढ़ लिख कर अपने माँ बाप का नाम रोशन करना चाहती हूँ, और मैं खूब पढ़ना चाहती हूँ, और हमें मैं खूब पढ़ना चाहती हूँ, मैं सर्जन बनना चाहती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि हम इतना पढ़ जाए हमारे मुल्क का नाम रोशन हो जाए। हम कभी हॉस्पिटल जाते तो वहाँ के जो डॉक्टर होते हैं, जब इंजेक्शन लगाने को होते हैं, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं वो कहते हैं कि हमें लेडी डॉक्टर ही चाहिए, हम किसी और से इंजेक्शन नहीं लगते। तो जब
तक तुम लड़कियों को तालीम नहीं दोगे तो वो कैसे आके लेडी डॉक्टर बन सकेंगे। उन्हें हमें लड़कियों को पढ़ाना चाहिए। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं लड़कियाँ पढ़ेंगी नहीं, लेकिन जब तक लड़कियाँ पढ़ेंगी नहीं तो वो आगे कैसे बढ़ पाएंगी। और ज़्यादा तो मैं चाहती हूँ कि मेरी उन लोगों से रिक्वेस्ट है जो कहते हैं कि हम लड़कियों को ज़्यादा नहीं पढ़ाएंगे, तो वो लड़कियों को पढ़ाएं ताकि उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड हो और वो और यकीनन ये कि आसान बात नहीं है कि स्टेज पे सबके सामने आना और बात करना। पहले तो सब बच्चों के लिए बहुत ज्यादा क्लैपिंग होनी चाहिए क्योंकि फिल बदी गुफ्तगु करना बहरहाल बड़े बड़ों के छक्के छुट जाते हैं, ठीक है ना। तो बहरहाल बच्चे ने अच्छा माशाल्लाह कंपटीशन में हिस्सा लिया और एक लिमिटेड टाइम के अंदर अपने माइंड प्रिपेयर किया और उसमें उन्होंने अपनी बात रखी, तो इट्स वेरी मच अप्रिशिएटिंग फॉर देम। और अगर इनके पेरेंट्स बैठे हैं या उनके लिए भी अप्रिशिएटिंग है। पोजीशंस मैं अनाउंस कर देता हूँ, तो वो 3 बच्चे स्टेज पर हैं और बाकी जो बच्चे होंगे उनका बहुत शुक्रिया अदा करेंगे और उनके लिए भी हौसला अफजाई है, मतलब आप लोग मुकाबले तक पहुँचे तो जी बहुत ही शॉर्ट पीरियड था। तो क्योंकि हमने जो अपना कुछ क्राइटेरिया बनाया था, हमने उन चीज़ों को फोकस करते हुए पोजीशन जो है वो एक्लेयर किए। तो थर्ड पोजीशन पर जो है वो आयशा इरफान, क्लैपिंग कीजिए इनके लिए। और सेकंड पोजीशन पर हैं यूसुफ मोहम्मद यूसुफ, सेकंड पोजीशन पर है मोहम्मद यूसुफ। और फर्स्ट पोजीशन पर है मोहम्मद समीर। तो आप लोगों की तालियों की सही आवाज नहीं आई, मुझे लगता कुछ ही नहीं आना। और मैं अवार्ड्स के लिए दरख्वास्त करूंगा अफाक एसोसिएशन फॉर एकेडमिक क्वालिटी हमारे जोनल हेड जियाउल हसन कादरी साहब को स्टेज पर तशरीफ लाएं। तलबा को ये बताना चाहते हैं कि वो जो तालीम हासिल कर रहे हैं उस तालीम और जिस शोबे की तरफ बढ़ रहे हैं, क्या आया उनकी शख्सियत उससे मुताबिक रखती है या नहीं, तो वो अहम सवाल है कि जो वालदैन को और उसके साथ साथ उन्होंने बच्चों को के जो तलबा और तालिबान तालीम हासिल कर रहे हैं उनको हवा वक्त के सामने रखना चाहिए। क्योंकि कोई 67% हमारी अगली ज़िंदगी में लोगों को मौजूद है कि जो अपने शोबों में बेदार हैं, यानी जब वो जॉब्स कर रहे होते हैं, अपने काम पर जा रहे होते हैं, अपनी ड्यूटीज अदा कर रहे होते हैं, तो जिस थकन जिस बेदारगी और जिस पोजिशन और पोस्ट का वो शिकार होते हैं उसकी बड़ी वजह ये होती है कि वो जिस जो तालीम उन्होंने हासिल की होती है और जिस शोबे के अंदर वो आ गए होते हैं वो बगैर किसी रहनुमाई और बगैर किसी अपनी शख्सियत का मुताला किए वो ये काम शुरू कर देते हैं। नतीजतन अपनी अगली ज़िंदगी में आने के बाद कोई यू टर्न वो नहीं ले सकते और वापसी का सफ़र नहीं कर सकते। इसलिए आज जो लोग अपनी तालिबान वाला ज़िंदगी में पेशवर लाइफ में मौजूद हैं वो और उनके वालदैन और उनके असातिज़ा, हम स्कूल्स को भी ये बात समझाने की कोशिश करते हैं कि वो अपने स्कूल्स के अंदर कैरियर गाइडेंस उसकी अवेयरनेस और अपने तलबा को इसकी आगाही फराहम करें कि उनकी शख्सियत की काइफ क्या है। बेशुमार रिसर्च साइकोलॉजी की इस पर हो चुकी है, हो रही है और इस पर बेशुमार मवाद मौजूद है। जो साइकोमेट्रिक टेस्टिंग मुख्तलिफ इदारे करते हैं उसी तरह की साइकोमेट्रिक टेस्टिंग आफाक ही करता है, जिसमें पहले मरहले पर हम बच्चों को उनकी शख्सियत से तारुफ कराते हैं कि उनकी मुख्तलिफ वैल्यूज क्या है, उनकी मुख्तलिफ काइफ क्या है और उस पर्सनैलिटी टाइप से बताइए उनके लिए जो पॉसिबल ऑप्शन हैं, जो डिसिप्लिन हैं, जो शोबजात हैं वो कौन से हैं, ताकि वो बेहतर चुनाव कर सकें, बेहतर सिलेक्शन कर सकें और अपनी अगली ज़िंदगी में कामयाब इंसान बन सकें। इसलिए ये कुछ गुजारिशात थी कि जो इस पूरी इवेंट और इस एक्टिविटी से मुतालिक थी, जो उम्मीद है कि जो वालदैन यहाँ मौजूद हैं, जो स्टूडेंट्स यहाँ मौजूद हैं वो कोशिश करेंगे कि अपनी तालीम से मुतालिक एक दम फिर सोचें, अपना अपनी पूरी ज़ात का मुताला करें, अपने आप को समझने की कोशिश करें
और इसमें जो रहनुमाई हो किसी इदारे से किसी फर्ज से कर सकती है उसको लेने की कोशिश करें। बहुत शुक्रिया आपका बता तुम। अस्सलाम वालेकुम। जे आज इधर एक्सपो सेंटर में जो बुक फेयर लगा था तो मुझे तो खैर मालूम नहीं था, मुझे मेरे दोस्त ने बताया तो मैं राज़ी हो गया आने पे और इधर मैंने ऐसे ही पार्टिसिपेट किया और स्पीच करनी थी कुछ एक मिनट की, तो तीन मिनट टाइम था वैसे तो, लेकिन खैर अल्लाह के हुक्म से हो गया और ये फर्स्ट प्राइज़ मुझे मिला है। जहाँ तक रिव्यू का सवाल है, बहुत अच्छा डिसिप्लिन कॉम्पिटिशन था और एवरी थिंग वॉज वेल एंड ओके। थैंक यू। हम पूछना चाहते हैं कि यहाँ पर जो सेशन हुआ है बच्चों की कैरियर काउंसलिंग का, तो हमने जो बताया कि बच्चों की कैरियर काउंसलिंग में पेरेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल जो हम कर रहे हैं, आफाक जो करियर काउंसलिंग एंड गाइडेंस पे काम कर रहा है पाकिस्तान में, जिसमें बच्चों की पर्सनैलिटी, उनकी पर्सनल डेवलपमेंट के ऊपर, उनकी इमोशनल स्किल्स के ऊपर, ताकि वो चीज़ें डेवलप, वो चीज़ें सामने हो जाएँ, बच्चे का फ्रेमवर्क सामने आ जाए ताकि वो बेहतर आगे अपनी लाइफ के अंदर अपना करियर चॉइस कर सकें। इसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है। पेरेंट्स अवेयर नहीं है पाकिस्तान में, असल बुनियादी तौर पर पेरेंट्स अवेयर नहीं है। पेरेंट्स होता क्या है कि बच्चे की चाहत कुछ और होती है, पेरेंट्स उसके ऊपर कुछ और बनाना चाहते हैं वो बच्चों की। तो आपकी इसमें क्या राय है कि पेरेंट्स को अपना किरदार कैसा अदा करना चाहिए और जो हम काम कर रहे हैं करियर काउंसलिंग के, इस पर आपकी क्या राय है? अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ सदफ आबिद, आई एम अ मार्केटिंग मैनेजर इन फ्यूलिक्स इंटरनेशनल। सर एक्चुअली माशाल्लाह मेरे भी 3 चिल्ड्रंस हैं और बड़ी बेटी माशाल्लाह मेरी मामा पारसी में पढ़ती है और बेटा सेंट पॉल्स में है, और थर्ड वन के लिए मैं ट्राई दोबारा से कर रही हूँ कि इंशाल्लाह मैं इनको भी इसी लाइन पे लेके जाऊँ। लेकिन इसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल होता है और पेरेंट्स का रोल ये सिर्फ पेरेंट्स इस हद तक नहीं होते कि हम इनको सिर्फ एजुकेट कर दें, इसमें हर चीज़ काउंट होती है, उनके मैनर्स, उनका एटीट्यूड, उनका माइंड मेकअप, उनके डिसीजंस। पेरेंट्स के भी कुछ डिसीजंस होते हैं बाज़ दफ़ा कि हमारा बच्चा इस तरीके से बन जाए, डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए या सो व्हाट जो भी वो चाहते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा बच्चा कुछ और बनना चाहता है और हम अपनी कोशिश इसी और साइड पर कर रहे होते हैं कि हमारा बच्चा इस साइड पर आ जाए, इस तरीके से बन जाए। तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए हम अपने बच्चों का जो माइंड है उसको मेकअप करें और उसके लिए हमें चाहिए कि हम कैरियर काउंसलिंग करें। और आफाक वाले जो करवा रहे हैं आफाक के, तो माशाल्लाह उनका मैंने आज फर्स्ट टाइम नहीं, इससे पहले भी मैंने यहाँ पे जो एक्सपो में इनके हुए हैं और ऑर्गेनाइज किया इन्होंने, वो मैंने पहले भी अटेंड किए हैं और आज मैंने बहुत प्रॉपरली देखा। मेरे पास कुछ जो टाइम था मैंने यहाँ पर उसको मतलब कंज्यूम किया ताकि मैं अपने बच्चों की बेटर परवरिश कर सकूँ। और या मैं कहती हूँ सिर्फ मेरा ही डिसीजन अपना नहीं होना चाहिए, हमें अपने बच्चों का माइंड मेकअप करना चाहिए और उसके लिए हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम इनको आफाक वालों को ज़रूर अप्रोच करें, क्योंकि इनका एक जो सिलसिला स्टार्ट है 4-5 साल से या 6 साल से वो बहुत ही अच्छा है और माशाल्लाह मैं इसकी मतलब क्या कहूँ अब मैं आपको, इनके लिए मेरे पास वर्ड नहीं है। माशाल्लाह जिस तरह इन्होंने ब्रीफिंग हमें दी और बताया और पेरेंट्स सुन के गए हैं, तो मेरे ख्याल से हर पेरेंट्स को अपने बच्चों के लिए इनसे रुजू जरूर करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच।